قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سب سے پہلے ہر طرح کی تعریف و توصیف حمد اور ثنا عظمت اور بزرگی کی بریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جو پردے غیب میں چھپا ہوا ہے, آنکھیں جس کو دیکھ نہیں سکتی, کان جس کی آواز نہیں سن سکتے. لا تدرکہ الابصار, اللہ نے فرمایا نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ غیب کے پردے میں چھپا ہے اور ہمارا دنیا میں امتحان یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بغیر دیکھے مان لینا ہے. ایمان والے بندی کی سب سے اعلیٰ کوالٹی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بغیر دیکھے مانتا ہے, اللہ تعالیٰ سے بغیر دیکھے ہوئے ڈرتا ہے. اللہ نے متقین کی صفات سورہ بقرہ میں بیان فرمائی, فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, اس کتاب میں کوئی شک نہیں کہ اللہ کی کتاب ہے اور یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے. پھر متقیوں کی سب سے پہلی صفت کیا بیان کی؟ الذین یؤمنون بالغیب, متقی وہ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. تو غیب کا مطلب وہ چیز جس کو آپ اپنے سینسز سے جن کا ادراک نہ کر سکتے ہوں. اللہ تعالیٰ نے جو فائیو سینسز آپ کو دیے ہیں, حواس خمسہ, ان سے جن چیزوں کا وجود نہیں پتہ لگا پاتے ان کو غیب کہا جاتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بار بار اہل ایمان کی اور جنتیوں کی صفت بیان کی, من خشی الرحمن بالغیب, جو بغیر دیکھے اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہے. ان الذین یخشون ربهم بالغیب, جو اللہ سے ڈرتے رہے حالانکہ انہوں نے اللہ کو دیکھا نہیں, اللہ رب العالمین سے غائبانہ ڈرتے رہے. تو اللہ کو بغیر دیکھے مان لینا ہے, یہ دنیا میں ہمارا امتحان ہے. ایمان بالغیب, کیا ایمان بالغیب اندھ وشواس کا نام ہے؟ ہاں, کیا ایمان بالغیب اندھ وشواس کا نام ہے؟ نہیں, ایمان بالغیب اندھ وشواس کا نام نہیں ہے. اندھ وشواس تو کہتے ہیں بغیر سوچے سمجھے مان لینا. اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے یہ نہیں کہا کہ بغیر سوچے سمجھے مان لو, اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے کہا ہے بغیر دیکھے مانو, بغیر دیکھے لیکن سوچ سمجھ کر کے. اللہ خود غیب کے پردے میں ہے, پر ایسا نہیں کہ اللہ کے وجود کے آیات, اللہ تعالیٰ کی وجود کی نشانیاں موجود نہیں ہیں. بھائی جیسے کہیں دور آپ اگر کہیں سے دھواں اٹھتے دیکھتے ہیں تو دھواں کس بات کی علامت ہوتا ہے؟ آگ لگی ہے نا. جیسے آپ دھوئیں کو دیکھ کر کے اس کو آگ کی آیت سمجھ کر کے آگ کی وجود کو مان لیتے ہیں, تو کیا یہ بغیر دیکھے ماننا ہوا کہ نہیں؟ بغیر دیکھے مانا آپ نے, لیکن کیا بغیر سوچے سمجھے مان لیا؟ بغیر سوچے سمجھے نہیں مانا. کائنات کا خالق خود پردہ غیب میں ہے, لیکن اللہ رب العالمین نے اپنی نشانیاں دنیا کے اندر بکھیر کر کے رکھ دیے. اور اہل ایمان کا امتحان یہ ہے کہ اپنی عقل کا استعمال کرو اور ان نشانیوں پہ غور کر کے یہ بات اس نتیجے پہ پہنچو کہ یہ کائنات ایک بنانے والے نے بنائی ہے, ایک چلانے والا چلا رہا ہے, اس کا خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, مدبر ہے. یہ اپنے آپ پیدا نہیں ہوئی, یہ اپنے آپ چل نہیں رہی. کائنات میں تنظیم ہے, کائنات کا ایک ڈیزائن ہے. یہ ڈیزائن اس بات کی علامت ہے کہ اس کا ایک ڈیزائنر ہے. کائنات میں ایک تنظیم ہے, ہر چیز منظم ہے. یہ تنظیم اس بات کی علامت ہے کہ اس کا ایک منظم ہے, اس کا ایک ناظم ہے, اس کو ترتیب دینے والا ہے. یہ کائنات چل رہی ہے تو کوئی اس کا چلانے والا ہے. یہ ایمان بالغیب ہے. تو ایمان بالغیب اندھ وشواس نہیں ہے, ایمان بالغیب عقل کو استعمال کرنے کا نام ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے یہ مطالبہ نہیں کرتا کہ عقل کو پرے رکھ دو اور
अक्ल की आंखों को बंद करके बस वैसे ही मान लो। अल्लाह ताला तो बार बार कुरान मजीद में कहता है अक्ल का इस्तेमाल करो, हाँ अक्ल का इस्तेमाल करो, कायनात में अल्लाह ताला की बिखरी हुई निशानियों पे गौर करो। इस गौर करने को कुरान मजीद में क्या कहा जाता है? तदब्बुर। और दिल की इबादतों में से इबादत क्या है? तदब्बुर, हाँ गौर व फिक्र करना, अल्लाह ताला की निशानियों में गौर व फिक्र करना, अल्लाह ताला की मखलूक में गौर व फिक्र करना, अल्लाह ताला की आयात में गौर व फिक्र करना। कुरान मजीद में एक बड़ा मजमून कुरान मजीद का है अल्लाह की आयात में तदब्बुर करना। अल्लाह ने फरमाया वफिल अर्दी आयातुल लिल मुकीनीन वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, तुम्हारी जमीन पर वफिल अर्दी आयातुल लिल मुकीनीन, जमीन में यकीन रखने वालों के लिए निशानियां हैं। वफी अनफुसिकुम, और खुद तुम्हारी जान में तुम्हारी नफ्स में अल्लाह की बेशुमार निशानियां हैं, तुम गौर क्यों नहीं करते? बार बार अल्लाह ताला इंकरेज करता है दिमाग इस्तेमाल करने वालों को। हाँ कई में कई जगह कुरान मजीद में आप देखेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएगा कि इसमें अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं, लिउलिल अलबाब, अक्ल रखने वालों के लिए फला फला चीज़ में निशानी है। तो कुरान मजीद अक्ल इस्तेमाल करने को इंकरेज करता है, उसकी हौसला अफजाई करता है कि अक्ल का इस्तेमाल किया जाए। और जब बंदा अक्ल का इस्तेमाल करता है, कायनात में गौर करता है, कदम कदम पर उसको अल्लाह ताला की वजूद की निशानी दिखाई देती है। कायनात में जितना बंदा गौर करेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन पर उसका ईमान बढ़ता चला जाएगा। ये बाकायदा कुरान मजीद का मौजू है और तकरीबन मक्की सूरतों में ख़ास तौर पर तो भरी हुई अल्लाह ताला की निशानियाँ। हाँ मसलन अल्लाह ताला ने अहले ईमान की सिफत बयान करते हुए फरमाया इन्ना फी खल्किस समावाति वल अर्दी वख्तिलाफिल लैली वन नहारी लआयातिल लिउलिल अलबाब, बेशक आसमान और ज़मीन की तख्लीक में और रात और दिन के आने जाने में अक्ल रखने वालों के लिए निशानियाँ हैं। हाँ क्या निशानी है? अल्लज़ीना यज़कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, जो उठते बैठते अपने पहलुओं पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का जिक्र करते हैं, वयतफक्करून फी खल्किस समावाति वल अर्ज, और आसमानों ज़मीन की तख्लीक पे गौर करते हैं, है ना? यानी साइंस को अगर बंदा ईमानी नुक्ते नज़र से पढ़े तो साइंस पढ़ना अपने आप में एक इबादत है। साइंस क्या है? कायनात की तख्लीक में गौर करना। इस तख्लीक के गौर करने में अगर अल्लाह पे ईमान शामिल हो जाए तो इंसान का साइंस पढ़ना बाकायदा की इबादत। अल्लाह ने इंसान का जिस्म बनाया है, फिजिक्स आदमी पढ़ रहा हो, कायनात का निज़ाम कैसे चलता है, जितना बंदा पढ़ता जाता है अल्लाह पर उसका यकीन बढ़ता चला जाता है। तो बंदा जब कायनात पे गौर करता है, अल्लाह के बंदे जब अल्लाह ताला की तख्लीक पे गौर करते हैं तो वह किस नतीजे पर पहुँचते हैं? रब्बना मा खलक्त हाज़ा बातिला, अल्लाह ताला तूने ये कायनात बातिल ने पैदा की है, हक के साथ पैदा की है। फ़कीना अज़ाब अन्नार, तो अल्लाह ताला हमको जहन्नम के अज़ाब से बचाना, हम ईमान लेकर के आ गए, हम तेरी तख्लीक पर यकीन रखते हैं। ये कुरान का मौजू है। यानी आप किन किन चीज़ों के बारे में गौर करने का कुरान हुक्म देता है? अलग अलग मौक़ों पर, सूरज पर गौर करो, चाँद पर गौर करो, हाँ सितारों पर गौर करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा ज़मीन पर गौर करो, ज़मीन से उगने वाली नबातात पर गौर करो, मुख्तलिफ़ किस्म के जानवरों पर गौर करो, यानी गौर करो। ये कुरान मजीद का कितना बड़ा मौजू है। तदब्बुर करो अल्लाह ताला की कायनात में, जितना तदब्बुर करते जाओगे फिर अल्लाह की नेमतों पे गौर करो जो अल्लाह ने तुमको दिया है, पानी पे गौर करो, अनाज पर गौर करो, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आग दी है उस पर गौर करो। इन कायनात पूरी की पूरी अल्लाह रब्बुल आलमीन की निशानियों से भरी हुई है। अरबी का एक शायर कहता है वफ़ी कुल्ली शयइन लहू आयतुन तदुल्लु अला अन्नहु वाहिदुन, हर चीज़ में अल्लाह ताला की निशानी है जो ये दलालत करती है कि अल्लाह ताला एक है। यानी बड़ी बड़ी चीज़ों पे गौर करने का हुक्म दिया गया। वशम्सु तजरी लिमुस्तकर्रिल्लहा ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़िल अलीम, सूरज अपने मुस्तकर पे घूम रहा है, सूरज का अल्लाह ताला ने एक महवर बना दिया है, सूरज अपने मुस्तकर पे मुसलसल घूम रहा है। इतना पावरफुल सूरज किसने इसको काबू में किया हुआ है? ये क्यों घूमे जा रहा है अपने मुस्तकर पे? आप कभी जा करके इंटरनेट पे, यानी पहले तो हम बचपन में ऐसा समझते थे कि भाई सूरज ऐसे घूम रहे हैं और उसके गिर्द सैारे जो है वो ऐसे घूम रहे हैं, हाँ फिर जाकर इंटरनेट पे जब वो तस्वीर मैंने देखी कि जो ग्राफिक देखे तो पता चला सूरज बहुत तेज़ी के साथ दौड़ रहा है, हाँ एक बहुत ही स्पीड में सूरज भी दौड़ रहे हैं, हाँ क्योंकि जो बिग बैंग थ्योरी वही बताती है कि कायनात फैल रही है, तो सूरज भी दौड़ रहे हैं और सूरज के साथ उसके सितारे भी गोल गोल घूमते हुए उसके साथ दौड़ते चले जा रहे हैं। कितना बैलेंस्ड है, किसने सूरज को इतना काबू में किया हुआ है? हाँ आप आजकल फजर का वक्त जब होता है तो
मौजिन साहब क्या सूरज देख करके अजान दे रहे होते हैं? नहीं ना। पर आपको पता है कि सुबह शादी कब होने वाली है, सूरज कब तुलू होने वाला है। इतना बारीक, हाँ इतना बारीक हिसाब सूरज का। ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़ुल अलीम, ये एक गालिब और इल्म वाले रब की तकदीर है, उसका फैसला है, उसने ये मुकद्दर किया है, ये उसकी प्लानिंग है कि सूरज इस वक्त निकलेगा, इस वक्त डूब जाएगा। हाँ, वलकमर कद्दरनाहु मनाज़िल हत्ता आदा कल उर्जूनिल कदीम, और चांद के भी हमने मनाजिल तय कर दिए, चांद के मनाजिल तय कर दिए। आपको पता है ना चांद कब निकलता है कब नहीं निकलता है, कौन है इनको चलाने वाला। हाँ, कायनात में जब आप गौर करते हैं ना तो आपको एक ज़बरदस्त किस्म का बैलेंस दिखाई देता है कि नहीं। हाँ, कायनात की तखलीक में एक मतलब मैं डिस्कवरी का एक वीडियो देख रहा था, तो उसने अब क्योंकि हमारी साइंस आमतौर पर आजकल ऐसे लोगों के हाथ में ही जो मज़हब का इनकार करते हैं, लेकिन इंसान मज़हब का इनकार कितना करेगा। तो डिस्कवरी का उस वीडियो का बुनियादी मौजू था, वो कह रहा है कि 7 इत्तेफाकात अगर नहीं होते तो कायनात नहीं चल पाती। 7 इत्तेफाकात, यानी उसको इत्तेफाक बोल रहा है बंदा, अल्लाह ताला की जो प्लानिंग है कायनात को चलाने में, जो कायनात के अंदर एक ज़बरदस्त किस्म का बैलेंस है ना, ये बैलेंस अगर 0.00000001% भी अगर इनबैलेंस हुआ तो कायनात तबाह हो जाएगी। मसलन इस वक्त यूनिवर्स के जो नेचुरल फोर्सेज हैं, कौन कौन से फोर्सेज हैं, ग्रेविटी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स और वीक न्यूक्लियर फोर्स, है ना, ये 4 फोर्सेज हैं, इनके इंटरेक्शन से कायनात बैलेंस है। इसके बैलेंस में अगर 0.00000000 कहीं जाकर अगर 1% इनबैलेंस हो जाए ना, कायनात तबाह हो जाएगी, नहीं चल पाएगी। एक ज़बरदस्त किस्म का बैलेंस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कायनात के अंदर रखा है, कहीं पर कोई कमी आपको दिखाई नहीं देगी। कुरान मजीद इसलिए कहता है बार बार गौर करो कायनात में, यानी ईमानी नुक्ते नज़र से कायनात पे गौर करना एक इबादत है। कुरान मजीद बार बार उसकी दावत देता है। सूरह मुल्क में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अल्लाह की कायनात, कैसे, वो कुरान की बड़ी प्यारी सी आयत है, हाँ, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम हसनुम अमला, हाँ, वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर अल्लज़ी खलक़ सब्अ समावातिन तिबाक़ा मा तरा फ़ी खल्क़िर रहमानी मिन तफ़ावुत, तुमको रहमान की तख्लीक में कहीं कोई तफावुत नहीं दिखेगा, इन बैलेंस कोई चीज़ नहीं दिखाई देगी। फ़र्जिल बसरा हल तरा मिन फ़ुतूर, अपनी निगाह दौड़ाओ कायनात में, कहीं अल्लाह की तख्लीक में कोई कमी दिख रही है तुमको, दौड़ा करके बताओ अल्लाह को ये चीज़ ऐसी नहीं ऐसी बनानी चाहिए। सुमर जिल बसारा कर रतैन, एक मरतबा में कहीं कोई नुक्स नहीं मिला कि कायनात में ये नुक्स है, एक मरतबा और दोहराओ, अपनी निगाह को दौड़ाओ, अल्लाह की कायनात में गौर करो। यनकलिब इलैकल बसरु खासिअ वहुवा हसीर, तुम्हारी निगाहें शर्मा करके शर्मिंदा होकर के तुम्हारे पास लौट आएंगी, तुम अल्लाह की कायनात में कहीं से एक छोटी सी भी कमी नहीं बता सकते, हाँ, कि ये कमी अल्लाह ताला ने कायनात में रख दी है, इसको ऐसा नहीं ऐसा बनाना चाहिए था। एक ज़बरदस्त किस्म का बैलेंस है। हर इस कुरान मजीद इसलिए बार बार कहता है चीज़ों पे गौर करो, बड़ी बड़ी चीज़ों पे गौर करो, सूरज चांद सितारे, छोटी छोटी चीज़ों पे गौर करो। हाँ, अल्लाह ताला फरमाता है कि कैसे वो सूरह गाशिया क्या थे कि अफला यंजुरून इलल इबली कैफ खुलिकत, क्या ये बंदे ऊँट को नहीं देखते कि अल्लाह ने ऊँट को कैसे बनाया है। हाँ, ऊँट जिसको हम सहरा का जहाज कहते हैं, ऊँट को देखो अल्लाह ने, मानी ईमान वाला बंदा ऊँट देख करके भी सुभान अल्लाह कहता है, क्या तखलीक अल्लाह ताला की। हाँ, ऊँट बनाया अल्लाह ताला ने, हाथी बनाया, हाथी का जिस्म बड़ा रखा तो उसको सूंड दे दी, ऊँट का जिस्म बड़ा है तो उसकी गर्दन लंबी कर दी। फरमाया ऊँट को नहीं देखते कि अल्लाह ने ऊँट कैसे पैदा किया। और वह इल समा ई गई फरोफियात, आसमान कैसे बुलंद किया, वह इलल जिबाल ई गई फनोसिबत, ज़मीन को अल्लाह ताला ने पहाड़ों को कैसे नसब किया है। छोटी छोटी बातें अल्लाह फरमाते हैं अवलम यरौ इल तैर फौकहुम साफातिन व यक्बिज़्न मा युमसिकुहुन्न इल्ला रहमान, क्या ये अपने सरों के ऊपर उड़ता हुआ परिंदा नहीं देखते। किसको कहा जा रहा है, मुशरिकीन से कहा जा रहा है कि तुम्हारे सरों के ऊपर जो परिंदा उड़ रहा है उस पर गौर करो, ये तदब्बुर है, अल्लाह ताला इसका हुक्म दे रहा है। साफातिन व यक्बिज़्न, अपने पर फैला रहा है और समेट रहा है। मा युमसिकुहुन्न इल्ला रहमान, उसको आसमान पर रोकने वाला नहीं है कोई सिवाय रहमान के। रहमान यानी ग्रेविटी है ना दुनिया की जमीन पे, तो उसूल तो ये है कि परिंदे को गिर जाना चाहिए, क्यों नहीं गिर रहा है भाई परिंदा,
एक से एक परिंदे। भाई मेरा तो बड़ा शौक है, फेसबुक पे जितने भी डिस्कवरी के चैनल आते हैं मैं सब फॉलो कर देता हूँ। हाँ आप देखें अजीब अजीब किस्म के परिंदे, परिंदों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतना तनव्वो रखा है, आप देखें अक्ल दंग रह जाती है। एक मुल्हिद देखता होगा तो वो सोचता होगा कि कैसे मैं कायनात के खालिक का इनकार कर रहा हूँ। अल्लाह कह रहा है परिंदों को देखो। हाँ अल्लाह ताला कह रहा है मक्खी पे गौर करो। हाँ हाँ अल्लाह ताला ने कहा शहद की मक्खी को देखो कैसे वो अपना घर बनाती है। अल्लाह ताला ने उससे वा औहा रब्बुका इलन नहली अन इत्तखिजी मिनल जिबाल बुयूतन व मिनश शजरि व मिम्मा यारिशून। अल्लाह ताला ने कहा मक्खी को देखो, मक्खी को देखता है बंदा, मकड़ी को देखो, मच्छर पे गौर करो। एक एक चीज़ की अल्लाह ताला निशानदेही की। हाँ अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो पानी जो तुम पीते हो कभी तुमने गौर किया ये पानी कैसे बनता है? हाँ ये पानी अल्लाह ताला ने फरमाया कैसे अफराई तुम मा अल्लदी तशरबून अंतु मंजल तुमुहु मिनल मुज़नी अम नहनुल मुंज़िलून। कभी उस पानी पे गौर किया है जो तुम पीते हो? तुमने इसको बदलियों से नाजिल किया या हम इसके नाजिल करने वाले? हाँ लो नशाउ लजअलनाहु उजाजा, हम चाहें तो इस पानी को हम नमकीन बना दें। आसमान से उतरने वाला पानी नमकीन भी हो सकता था। कितनी प्यारी बात कही। अच्छा पानी कैसे बनता है भाई? हाँ पानी अल्लाह ताला की कुदरत का बड़ा अजीब करिश्मा है। पानी कैसे बनता है? समंदर की भाप उठती है, भाप जो है वो आसमान पर जाती है, बादल बनकर के फिर आप पर बरसती है। समंदर का पानी कैसा होता है? खारा होता है ना, पर उससे जो भाप उठती है वो भाप उस नमक को जो समंदर में है वो छोड़ देती। खालिस पानी की जो ज़र्रात होते हैं वो भाप की शक्ल में उठते। अल्लाह ताला चाहता तो इस भाप के साथ नमक भी उठ जाता और फिर वो जो पानी बरसता आसमान से वो नमकीन पानी बरसता, और नमकीन पानी ना तुम्हारी प्यास बुझा सकता था न तुम्हारे फसलें सैराब कर सकता था। पानी अगर अल्लाह ताला छीन ले कोई पानी देने वाला है, अल्लाह ने फरमाया कुल अरअयतुम इन असबहा माउकुम गौरा अम्मन यातीकुम बिमाइन मईन, बताओ अगर ये पानी तहो में चला जाए कौन है जो पानी ला करके देगा तुमको? अल्लाह ने फरमाया वो आग जो तुम जलाते हो उस पर गौर करो। यानी कुरान मजीद का एक ज़बरदस्त मौजू है। खारजी चीज़ें तो अपनी जगह पर, बार बार अल्लाह ताला ने अपनी दाखिली चीज़ों पर गौर करने का हुक्म दिया है। अंदर अपने देखो, एक बाहर एक कायनात तो आबादी है, उस जो बाहर की कायनात है ना उससे ज़्यादा पेचीदा अंदर की कायनात है। हाँ आप तो डॉक्टर हैं माशाल्लाह बैठे हुए, कभी इनसे बैठिए इनसे पूछिए आप मालूम करिए इंसान का जिस्म कितना पेचीदा है। हाँ उसका पूरा नर्व सिस्टम, उसका दिल कैसे काम कर रहा है, उसके हाथ पैर, यानी एक एक चीज़। हाँ एक एक चीज़ जिस्म की ना आप गौर करेंगे अल्लाह की खलाकियत पर आपका ईमान बढ़ जाएगा। एक मुल्हिद के बारे में ये बात कही जाती है कि वो जो एक मरतबा अपने घर में बैठा हुआ था, नास्तिक था, उसने अचानक अपने बेटे के कान को देखा तो बेटे को बुलाया और कान पे गौर करने लगा। गौर करके उसने ये कहा कि जब मैंने कान पर गौर किया तो मुझे ये समझ में आया कि अल्लाह ताला ये जो इंसान को सुनने के लिए जो इतना ज़बरदस्त आला मिला है कान की सूरत में, ये इसका डिज़ाइन इतना डिफ़िकल्ट है कि ये बगैर किसी डिज़ाइनर के डिज़ाइन नहीं हो सकता। हाँ ये सुनने के लिए बारीक सपर्दा, यानी कितनी अजीब बात है ये ज़बान जो बोल रही है, कान जो सुन रहे हैं, ये दोनों अल्लाह ताला की कुदरत के कितने अजीब। और दोनों का जिक्र कुरान मजीद में बार बार आता है। अल्लाह ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर अलम नजअल लहु ऐनैन व लिसानं व शफतैन, क्या हमने इंसान को आँखें नहीं दी दो, व लिसानन और उसको ज़बान दी, व शफतैन और दो होंठ दिए। यानी आदमी सिर्फ इस पर गौर करे मेरे दिल में कोई बात है, मेरे दिमाग में कोई बात चल रही है, मुझे अपने दिल की बात आपके दिल तक पहुंचानी है, तो अल्लाह ताला ने उसका सिस्टम क्या रखा है? मेरे गले से एक आवाज़ निकलती है, मेरी ज़बान दांत और होंठों के साथ मिल करके उस बेहंगम आवाज़ को एक मानी पहना देते हैं, ये आवाज़ आपके कान से टकराती है, मेरे दिल की बात आपकी दिल तक पहुँच जाती है। कितना डिफ़िकल्ट सिस्टम है। तो उसने जब गौर किया कान पर, कान उसको सुनने के लिए ऐसा आला, फिर उसको जो है वो अंदर कान का बारीक सपर्दा, हाँ और वो बाकायदा जैसे टाइप राइटर एक होता है ना वैसे एक बाकायदा एक सिग्नल भेजने के लिए दिमाग तक, आपके दिमाग में काम करने वाली हड्डी, इतना डिफ़िकल्ट और पेचीदा सिस्टम। उसने कहा मेरे जहन में ये बात आई, ये डिज़ाइन बगैर डिज़ाइनर के तो नहीं बन सकता। लेकिन फिर उसने कहा फ़ौरन मैंने इसको अपने जहन से निकाल दिया, क्योंकि अगर मैं डिज़ाइन मान लूँगा तो मुझे डिज़ाइनर भी मानना पड़ेगा। पर आदमी कितना इनकार करेगा, आँखों को देखे इंसान, अपने जिस्म को देखे, दिल उसका कैसे काम करता है, जिगर गुर्दे पूरा जिस्म। हाँ मेरे एक बच्चे को डॉक्टर ने बोला कि एक मरतबा किसी बीमारी के इलाज के लिए लेके गया, तो मेरी बच्चे के
तालू जो है ना वो भरा हुआ है, पैर का तालू भरा होता है ना, इन 100 में से 10 लोगों का पैर का तालू भरा होता है। तो उन्होंने डॉक्टर ने कहा कि बच्ची को जो है वो आप एक खास जूता आता है वो पहनाइए ताकि उसका तालू अंदर की तरफ चला जाए। तो मैंने कहा अगर नहीं पहनाएंगे तो क्या होगा, तो उसने कहा ये जो तालू थोड़ा सा खाली होता है ना उसकी वजह से आपके जिस्म का पूरा बैलेंस आपके पैरों तक आता है। अगर तालू भरा हुआ रहेगा तो जिस्म के कुछ हिस्से का वजन आपकी कमर पे आता है, अभी तो नहीं पता चलेगा लेकिन बुढ़ापे में फिर कमर में दर्द शुरू हो जाता है, कमर बाहर निकल जाती है। ये पैर के अंदर जो तालू थोड़ा सा खाली होता है वो भी अल्लाह ताला की कुदरत है। तो इसलिए आप मेडिकल साइंस पढ़ने वाले आमतौर पर आप देखेंगे मुल्हिद नहीं होते, इतनी बारीकी के साथ अल्लाह ने इतना पेचीदा सिस्टम बनाया है। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जो बच्चे की पैदाइश के मराहिल होते हैं कितनी जगहों पर अल्लाह ताला ने बयान किए। हाँ, और कभी आप जा करके वीडियोस देखिए डिस्कवरी पे कि बच्चा यानी एक नुतफे से अल्लाह रब्बुल आलमीन एक इंसान कैसे पैदा कर देता है। अल्लाह ने फरमाया इस पे गौर करो, अफराई तुम मा तुम नून कैसे, हाँ अन तुम तखलुकु नहु अम नहनुल खालिकुन, भाई तुम तो एक मनी गिरा देते हो बस हो जाता है। इस पानी के कतरे को एक खूबसूरत इंसान की शक्ल कौन देता है, क्या ज़बरदस्त सिस्टम अल्लाह ताला ने रखा है। हाँ, इसलिए साइंस पढ़ना एक अपने आप में इबादत है, कब, जब वो ईमान की नज़र से हो कि अल्लाह की कायनात में तदब्बुर करना, तो तब तदब्बुर अल्लाह ताला की आयात में, ये आयात कौनिया में तदब्बुर, एक तो आयात कुरान में तदब्बुर। इसलिए उन्होंने कहा आयात दो तरह की हैं, एक है आयात मस्तूर और एक है आयात मंजूर। आयात मस्तूर वानी वो आयतें जो लिखी हुई हैं कुरान के अंदर, सतर से मस्तूर बना है, और एक है आयात मंजूर वो आयतें जो दिखाई दे रही हैं। ये आयतें इनमें गौर करना अपने आप में इबादत है, तदब्बुर की इबादत। कभी किसी डॉक्टर के साथ बैठें, कभी किसी फिजिक्स के माहिर के साथ बैठें, वीडियोस देखें आप डिस्कवरी वगैरह पे, आपको समझ में आएगा कायनात का निज़ाम कितना पेचीदा है। हाँ, तो डिज़ाइन जो है वो डिज़ाइनर के वजूद पर दलालत करती है। ईमान वाला बंदा कायनात को देख करके कायनात के खालिक तक के पहुँचता है ना। मोमिन में और काफिर में ही फ़र्क है, काफिर वो सिर्फ रोटी खाता है, उसको सिर्फ रोटी से मतलब है, रोटी में क्या प्रोटीन है। ईमान वाला बंदा रोटी खाता है ना, तो वो रोटी का मालिक, रोटी का माबूद, ये रोटी हम तक कैसे पहुंचा रहा है इस पर भी गौर करता है वो। हाँ, अल्लाह ताला ने कहा कुरान मजीद में एक जगह अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अबस में, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ना कि इंसान को फलयंजुरिल इंसानु इला ताआमी, आदमी को चाहिए कि वह अपने खाने पर गौर करे। हाँ, चावल का एक दाना लेकर के कभी गौर करो, चावल का ये एक दाना तुम्हारे हाथ में पहुंचने के लिए अल्लाह ने कितनी बड़ी मशीन बनाई है। सूरज निकल रहा है, आसमान से बारिश हो रही है, ज़मीन को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे सरसब्ज व शादाब किया है, हवाएं चल रही हैं, हाँ सारा एक बहुत बड़ी मशीन चल रही है, तो चावल का एक दाना आपके बर्तन तक पहुँच रहा है। काफिर सिर्फ खा लेता है, उसको फ़र्क नहीं पड़ता आया कहाँ से। ईमान वाला बंदा فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَى طَعَامِ أَنَّ صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقَّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا۔ اللہ نے فرمایا ہم تھے جنہوں نے پانی نازل کیا، زمین کو پھاڑ کر کے اس میں سے طرح طرح کے اناج نکالے۔ ہاں، اللہ رب العالمین نے اس میں انسانوں کے لیے بھی اناج نکالا، جانوروں کے لیے چالا نکالا، طرح طرح کے اللہ رب العالمین نے پھل پیدا کیے۔ फलों की तनव पर इंसान गौर करे किस किस कितने किस्म के फल होते हैं। हाँ, सैयद सुलेमान नदवी के बारे में एक मरतबा आता है कि वो अफ़गानिस्तान गए, अफ़गानिस्तान गए तो किसी अफ़गानी ने उनसे कहा भाई हमारे यहाँ तो इंजीर जैसा सेहत अफजा फल होता है, आपके हिंदुस्तान में क्या होता है। तो सैयद सुलेमान नदवी का हमारे आम होता है। उसने कहा हमारे यहाँ तो भाई ये आला किस्म के बादाम पैदा होते हैं, आपके यहाँ क्या होता है। कहा हमारे यहाँ आम होता है। उन्होंने कहा हमारे यहाँ ये नफीस किस्म के चिलगोज़े पैदा होते हैं अफ़गानिस्तान में, आप क्या पैदा होता है। सैयद सुलेमान ने कहा हमारे यहाँ आम पैदा होता है। तो अफ़गानी चिढ़ गया, उसने कहा मैं इतनी नफीस नफीस जो है चीज़ें आपको बता रहा हूँ, फ्रूट्स बता रहा हूँ, मेवा जात बता रहा हूँ, आप कह रहे हैं हमारे यहाँ आम होता है, हमारे यहाँ आम होता है, हमारे यहाँ आम होता है। तो उन्होंने कहा आपके ड्राई फ्रूट्स की जो फहरिस्त है ना वो ख़त्म हो जाएगी, हमारे यहाँ आम की इतनी किस्में की वही नहीं ख़त्म होंगी। हाँ, आपके ड्राई फ्रूट्स की फहरिस्त ख़त्म हो जाएगी, कितने ड्राई फ्रूट्स होते हैं हमारे यहाँ, इतनी किस्म के आम होते हैं, लंगड़ा आम, दशहरी आम, कैसा आम, कितने आम होते हैं। हाँ, हमारे यहाँ आमों की इतनी किस्में हैं, कौन पैदा करने वाला है भाई आम। हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिर्फ हमारी ज़रूरत नहीं पूरी की है, ज़रूरत से बहुत ज़्यादा हमको दी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने टेस्ट
यानी जबान का टेस्ट बड्स बना है। कभी आप साइंस, ये डॉक्टर साहब बैठे इनके साथ बैठे, ये टेस्ट बड्स की जो साइंस है कि कैसे ये जबान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे टेस्ट बड्स रखे हैं जो चीज़ों की, यानी दुनिया में लज्जत का कितना किस्में होंगी, हाँ कितनी किस्म की लज्जतें होंगी, उन लज्जतों को कशीद करके कैसे हमारे दिमाग तक पहुँचाते हैं। तो जबान पर टेस्ट बड्स रखे और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस टेस्ट बड्स के सेटिस्फेक्शन के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी कायनात में किस्म के जो है वो फ्रूट्स और तरह तरह के माशाल्लाह खाने, फिर अल्लाह ताला ने इंसान को जो सलाहियतें अता फरमाई हैं उससे वो जो एक से एक किस्म की डिशेस बनाते हैं। कौन है ये सब करने वाला? अल्लाह। हाँ, अल्लाह ताला ने, यानी दूध को अल्लाह ताला ने फरमाया कि जानवरों को देखो कैसे वो जो है दूध कैसे पी, जानवर दूध कैसे देता है, ये अल्लाह की तख्लीक है ना। इससे यानी किसी ने इमाम अहमद इब्ने हंबल से कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मौजूद है इसकी दलील क्या है, अल्लाह ताला मौजूद है इसकी दलील क्या है? तो उन्होंने कहा अल्लाह के मौजूद होने की दलील अंडा है, अंडा अल्लाह के मौजूद होने की दलील है। कैसे? उन्होंने कहा जरा अंडे पे गौर करो, हसनुन हसीन, एक बिल्कुल बंद किले की तरह है अंडा, ला मुनफिदा लहू वला बाब, ना उससे बाहर निकलने का रास्ता है ना अंदर जाने का रास्ता है, पूरा बंद है। जाहिरुहु कल्फिज्जतिल बैज़ा, उसका जाहिर चांदी की तरह चमकीला है। बातिनुहु कज़्ज़हब, और उसका अंदर सोने की तरह गोल्डन है। अचानक तुम देखते हो वो अंदर से फूटता है और एक जिंदगी बाहर आ जाती है। कौन है इस अंडे के अंदर चूजे को पैदा करने वाला कौन है? हाँ, इमाम शाफी से किसी ने कहा अल्लाह की वजूद की क्या दलील है? कहा कि घास, उस घास को गाय खाती है तो दूध बन जाता है, रेशम का कीड़ा खाता है तो वही घास रेशम बन जाती है, और हिरन खाती है तो वही घास मुश्क बन जाती है। ये अल्लाह के वजूद की दलील है। तो ईमान वाला बंदा कायनात पे गौर करता है, मुशरिक मखलूक पे ही फंस करके रह जाता है। वो देखता है सूरज इतना बड़ा, चलो उसकी पूजा कर लेते हैं, देखता है चांद इतना खूबसूरत, चलो उसकी पूजा करने लगते हैं, देखता है जमीन से नबातात उग रहे हैं तो धरती पूजा ही शुरू कर देता है। मुशरिक मखलूक पे गुम होकर के रह जाता है, ईमान वाला बंदा मखलूक के खालिक तक के पहुंचता है। वो देखता है सूरज बड़ा है, चांद खूबसूरत है, तो कहता है ला तसजुदु लिश्शम्सि वला लिल्कमर वसजुदु लिल्लाहि अल्लज़ी खलक़हुन्ना, सूरज और चांद को सजदा मत करो, उस कायनात के खालिक को सजदा करो जिसने सूरज और चांद को पैदा किए। वो गाय दूध देती है तो गाय को पूजने नहीं लगता है, वो गाय के रब की इबादत करता है। रब का शुक्र अदा कर भाई जिसने हमारी गाय बनाई, गाय को नहीं माबूद बना लेता अपना वो। तो ये कायनात की तख्लीक में गौर करना अल्लाह की इबादतों में से एक इबादत है और मोमिन बंदे की सिफात में से एक सिफत है। अल्लाह ने फरमाया वह तफक्करू न फी खल्क़ि समावाती वल अर्ज़, ईमान वाले बंदे अल्लाह ताला की कायनात में गौर और फिक्र करते हैं। तो ये आखिरी अल्लाह यानी जो मैंने शुरू किया था एक सिलसिला कि ईमान वाले बंदों की क्या सिफात पाई जाती हैं, वो एक आखिरी सिफत थी जो मैंने आप लोगों के सामने रखी है। मेरी रवानगी है इंशाल्लाह ताला एक घंटे में। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जो भी हमने बातें इन दुरूस के सिलसिले में सीखी हैं अल्लाह ताला उनको समझने की, अपने दिलो दिमाग में उतारने की तौफीक अता फरमाएँ, उससे अपने ईमान में इजाफा करने की और अपने किरदार में इसलाह करने की अल्लाह ताला तौफीक दें। अक़ुलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसायरिल्मुस्लिमीन वअस्तग़फिरूहु इन्नहू ग़फूरुर रहीम वआख़िरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मस्जिद इबादुर्रहमान के प्लेटफॉर्म से होने वाली दावत व तबलीग के मिशन को आगे बढ़ाने में हमारा भरपूर साथ दें। इल्म व अमल से नाता जोड़ने के लिए अहले इल्म से जुड़ें। मस्जिद इबादुर्रहमान के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। फ़जज़ाकुमुल्लाहु।